ये है वाटरफॉल। कौन सा वाटरफॉल है? मैं भूल गया खुद यार नाम उसका। सज्जीकोट, सज्जीकोट वाटरफॉल। दिस यू कैन सी देयर। बहुत ज़ोरों से पानी आ रहा है ऊपर पहाड़ से, वो राइट ऑन द टॉप ऑफ दैट माउंटेन। इट्स कमिंग फ्रॉम देयर टू देयर। बहुत ही खूबसूरत जगह है। रोज़े में जो है हमें बिल्कुल रोज़ा महसूस नहीं हो रहा, एंड वी आर enjoying here. Okay, now we are going into the waterfall. These are the sceneries here. Where you can see how beautiful Pakistan is. Okay, we are going. Whoa, it's very dangerous, man. ओ देख के भाई, देख के स्लिप नहीं होना। I am also going through it. Whoa, no, no. माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह की कुदरत।